सी जिनपिंग सह हाथ मिलाइले नहीं महिला। विश्व दरबार रे लज्जित हेले जिनपिंग। तेरे महिला जनक साधारण नथिले, से थिले एक देशर प्रधानमंत्री पत्नी। हेले से एभले काहेकि कले एबे सोशल मीडिया रे हेउछि भाइराल। तेबे चीन रो तियानजिन रे अनुष्ठित सांघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन समय एक अजब घटना देखा मिली। मालेशियार प्रधानमंत्री अनवर इब्राहिम को पत्नी वान अजीजा वान चीन राष्ट्रपति सी जिनपिंग सह हाथ मिलाइबा को मना कर देथिले। वीडियो रे देखिबा मिली जे जिनपिंग हाथ देखाइथिले किंतु दुई हाथ जोड़ी नमस्कार करथिले प्रधानमंत्री को पत्नी। कहुछि मालेशियार एक परंपरा। तेबे भारतर एभली किछि परंपरा थिबा बेले मालेशिया रे एभली किछि परंपरा को देखि मोदी मध्य खुशी प्रकट करिसंती। तेबे अजीजा मालेशियार जने वरिष्ठ राजनेता। से 2018 रु 2020 पर्यंत मालेशियार उप प्रधानमंत्री मध्य रही आसिछंती। तेबे मालेशिया एवं चीन मध्य बहुत भल संपर्क रही। जदिओ किछि पार्थक्य रही तथापि आर्थिक एवं राजनैतिक स्तर में सहयोग निरंतर देखा जाए। चीन एपर्यंत मालेशियार सबुठु बड़ वाणिज्यिक अंशीदार मध्य रही आसिछि। दुई देश मध्य अनेक क्षेत्र में वाणिज्य होइछि। इलेक्ट्रोनिक्स, तेल और गैस तालिका अंतर्भुक्त। ब्यूरो रिपोर्ट प्रतिदिन टीवी।